बीती रात रायपुर रेलवे स्टेशन के रिजर्वेशन काउंटर के 2 कमरों में आग लग गई थी। ये घटना तकरीबन रात 2 बजे की है। आग लगने की सूचना तत्काल फायर ब्रिगेड कर्मचारियों को दी गई। फायर ब्रिगेड की सहायता से आग पर काबू पा लिया गया, जिससे ज्यादा नुकसान नहीं हो पाया है। जानकारी के मुताबिक जिन कमरों में आग लगी थी वहां टिकट रिजर्वेशन के फॉर्म्स रखे हुए थे, जो पूरी तरह जलकर खाक हो गए। फिलहाल आग के कारणों का पता लगाने में रेलवे प्रशासन जुटा हुआ है।